हेलो गाइस वंस अगेन, कैसे रहे हमारे नैनीताल के व्लॉग? मज़े आए होंगे। तो अभी हम आए हैं सर्विस कराने अपनी स्कूटी की। तो हम ये क्यों बता रहे हैं पता नहीं। अब जाएंगे, कुछ सर्विस जितनी देर होगी उतनी देर थोड़ा घूम लेंगे, है ना, क्योंकि लड़ाई के बाद घूमना ज़रूरी है। मैं दिखाती हूँ, खड़ा है वो, ये देखो, इसने मेरे से लड़ाई करी थी। आप लोग कहते हो मैं लड़ती हूँ इससे, कौन लड़ता है? ये कौन लड़ता है? जादू। पता है अभी हमने 2 चीज़ खरीदी है ना, एक वो नान खटाई वाले बिस्कुट और पापड़ी। मैंने इसको अपनी पापड़ी खिलाई और ये बिस्किट कह रहा है कि मेरे को मैं नहीं खिला रहा। नाइंसाफ़ी हुई ना, हुई कि नहीं? नैनीताल वाले व्लॉग अच्छे लगे सबको? सेकंड पार्ट अभी आएगा, मतलब ये तो बाद में आएगा व्लॉग, पर सेकंड पार्ट आ जाएगा। कोशिश करेंगे हम हर ट्यूसडे को व्लॉग डालेंगे। अच्छे लगे नहीं, अच्छा लगा, क्योंकि अभी एक ही डला है। अच्छा तो चलो, अब हम दिखाएंगे हमारी स्कूटी तो सर्विस हो गई होगी पता नहीं, फिर उसके बाद देखते हैं आज क्या होता है फर्दर। ये देखो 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 इसको, देखो इन्हें, ये झूठा है ये। चलो अब मैं खा लेती हूँ, लड़ाई करनी पड़ेगी इससे। मैं बाद में मिलती हूँ। उधर खड़ी है स्कूटी। अरे ये तो जूम आउट हो गया, बोरी। चलो ओके बाय। हेलो गाइस, फिर से हेलो। अब कल तो कुछ दिखा नहीं पाए थे क्योंकि कल हम सीधा घर आ गए थे। तो आज हम जा रहे हैं कहीं घूमने, है ना। ये भी है, हेलो करो। मम्मी भी है, मेरी दोस्त भी है। हेलो। तो चलते हैं फिर हम, ओके बाय। गाइस हम ये भैरव मंदिर आए थे, यहाँ पे सीपी, पता नहीं कैसे आ गए हम यहाँ, और ये बंद था। और हम जैसे ही आए तो कोई आ गया, बोलते हैं वो कि हम खुलवाते हैं। ये भैया आ गए पीछे, बोलते हम खुलवा देंगे। वाह, देखा गाइस, बंद था मंदिर पर वो खुलवा रहे हैं, समझ रहे हो तुम? चलो चलते हैं। देखो पटक भैरव मंदिर है ये, मतलब भैरव जी का बेबी रूप। गाइस में हमारे दर्शन हो गए। मैं कितनी गोरी लग रही हूँ, मजा आया। शट अप। ऐसा लग रहा था कि हम ही कोई बुलाया यहाँ पे, हमारे लिए मंदिर भी खुलवा दिया इन्होंने, है ना। देखो लाइट वाला ग्लो। चलो अब हम कहीं और चलते हैं, चलो भालू। पेंगुइन वॉक। अब हमारा सेकंड स्टॉप, बताओ हम कहाँ आए हैं? टैटू बनवा लो तुम। हम आए हैं हनुमान मंदिर, सीपी। देखो यहाँ पे कितना कुछ मिल रहा है ना, इतनी भीड़ है बाप रे। टैटू आर्टिस्ट भी है यहाँ, टैटू बनवाएगा चीनू अभी। एक बनवा ले, मेरा नाम लिखवा ले यार, लिखवा ले ना। लिखवा रखा है। गाइस हम यहाँ पे कुछ खाएंगे भी, हम अभी जा रहे हैं, दर्शन करेंगे। देखा भगवान बोला, ए बच्चा भाग रहा है, ये किसका बच्चा है? ये फिरौती मांगेंगे, बदतमीज है ये बहुत। चलो गाइस, चलो